from your litho. So if you have your maths litho, then take out your maths litho and question number 16. We are going to do this question. Which question is this? Solve the word problems, right? So listen carefully and understand. See, first of all, let's read and understand what we have to do in this sum. One truck carries 4,500 brick. See, ek truck hai, wo kitni bricks carry kar sakta hai? 4,500. Ek truck hai, wo usme 4,500 bricks hai. And second truck carries, aur dusra truck hai, 3,500 brick, right? Ek truck mein 4,500 brick hai, second truck mein 3,500 bricks hai. Then, what we have to do? Abhi humko karna kya hai? How many total bricks are there in both the trucks? See, how many, what is written? Total. Total means addition, right? So, we have to find out number of bricks. Total number of bricks. Okay, first truck mein 4,500 hai aur second truck mein 3,500 hai. Toh, dono ka total kitna hoga? That you have to find. Ye aapko find karna hai. तो सबसे पहला स्टेटमेंट आपको वर्ड प्रॉब्लम्स में क्या लिखना होता है स्टेटमेंट आल्सो यू हैव टू राइट अंडरस्टैंड तो यहाँ पे जो स्टेटमेंट दिया है वही हम लिखेंगे क्या लिखेंगे वन ट्रक कैन कैरी ब्रिक्स सी विच वे यू कैन राइट द स्टेटमेंट दिस वे आई हैव रिटन सी अबाउट फर्स्ट वन ब्रिक्स कैरीड बाय वन ट्रक राइट वन ट्रक में कितनी ब्रिक्स है 4,500 So, this statement first you have to write and about another. Second ke liye kya hoga? Second truck. Bricks carried by second truck. Second truck mein kitni bricks aa sakti hai? 3,500. Understand? Aur humko kya find karna hai uska? Total. Humko total find karna hai na? Toh kya karenge? Plus. Ab, last mein hum uska plus karenge. Right? So, 0 minus 0 is? 0 here also sorry 0 plus 0 is 0 0 plus 0 is also 0 5 plus 5 10 that's why 0 and carry over 1 4 plus 1 5 and plus 3 8000 ab 8000 humne kya dhoonda total bricks kya dhoonda humne total bricks kiski both the trucks ki right to statement bhi yahi aayega total bricks in both the trucks so yahan pe likha hai total bricks in both the trucks but last statement is also very important see this statement you have to write kya likha hai so there are 8000 bricks in both the trucks understand there are 8000 brick in both the trucks jo yahan pe last mein statement hai last mein question hai same way you can write how many nikal jayega And here are there है तो आपको स्टेटमेंट कहाँ से स्टार्ट करना है There are Understand there are 8,000 bricks फिर यहाँ पे क्या लिखा है In both the truck See here is written you can cut S and you can write N In both the trucks Understand So this is your first sum This is very easy And let's see in the second sum What we have to do in the second sum See First of all, read the sum very carefully. आपको अच्छे से ये sum read करना है. There are 1,500 bricks in one truck. See, same here also, एक truck में कितनी bricks है? 1,500. And 7,500 bricks in another truck. See, here you can cut one T. And 7,500 bricks in another truck. Means here also how many trucks? Two trucks are there. Ek truck mein 1,500. Aur dusre truck mein 7,500. Right? So here what we have to find? What is the difference? Yahan pe kya aapko find karna hai? Difference. Between the number of bricks in both the trucks. Ye jo number of bricks hai. Number of bricks in one truck 7,500. And number of bricks in another truck 1,500. And you have to find out the difference. Difference means subtraction, right? Here see, in the first truck 1,500 is given or 7,500. Toh hum 1,500 mein se kya 7,500 subtract kar sakte hai? Nahi kar sakte. Toh when you do subtraction, remember one thing. Always bigger number come first.
कौन सा नंबर सबसे पहले आता है? ऑलवेज बिगर नंबर, तो हम पहले 7500 लिखेंगे, उसके बाद 1500 लिखेंगे, अंडरस्टैंड? बट हियर ऑल्सो यू आर गोइंग टू राइट स्टेटमेंट. सो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या होगा? दिस वन नंबर ऑफ ब्रिक्स, बिकॉज यहाँ पे लिखा है नंबर ऑफ ब्रिक्स इन बोथ दी ट्रक्स. सो 1500 और 7500 क्या है? नंबर ऑफ ब्रिक्स है, राइट? सो वी विल राइट नंबर ऑफ ब्रिक्स इन अ ट्रक. पहले ट्रक में कितनी है? 7500. अब 1500 का टर्न आया, उसमें भी स्टेटमेंट तो सेम रहेगा, क्या रहेगा? नंबर ऑफ ब्रिक्स इन अनदर ट्रक, अंडरस्टैंड? दिस इज 1500. सो दिस वे यू हैव टू राइट. हियर डिफरेंस इज रिटन, तो हमको पता चल गया व्हाट वी हैव टू डू, सब्ट्रैक्शन, अंडरस्टैंड? एंड आफ्टर दैट इट इज वेरी इजी, ओनली यू हैव टू सब्ट्रैक्ट. 0 minus 0 is 0, again 0 minus 0 is 0, 5 minus 5 is also 0, and 7 minus 1 is 6. This is the difference. But here also last statement you have to write. यहाँ पे क्या आएगा? What तो निकल जाएगा, तो क्या लिखेंगे हम? The difference between. What we have to write? हम कहाँ से start करेंगे? The difference between. See here, it is written over here. So the difference between the number of bricks in both the truck, जैसा यहाँ पे लिखा है, the difference between the number of bricks in both the trucks, same way, is rupees 6000. Okay, only what we are cutting, otherwise we are making simple sentence and we are writing the statement with the help of this answer. Understand? Let's read again. So the difference between the number of bricks in both the truck is rupees 6000. Easy? It is very easy. And now see the third sum. Again, first of all you have to read carefully, then understand, and then you have to start writing. See, if a truck means ek truck can carry 2000 brick, understand? Ek truck hai, usme kitni bricks hai? 2000 bricks. Then how many such trucks और कितने ऐसे ही ट्रक्स, राइट, आर नीडेड टू कैरी 8000 ब्रिक्स. जैसे हमने पहले देखा था कि सभी ट्रक की कैपेसिटी अलग अलग होती है, बट यहाँ पे हम कोई एक ट्रक ही बात कर रहे हैं. इफ वन ट्रक कैन कैरी 2000 सच ट्रक, राइट, इफ यू वांट 8000 ब्रिक्स, वैसे ही ट्रक में अगर आपको 8000 ब्रिक्स चाहिए, सो हाउ मेनी ट्रक्स आर यू नीडेड, तो आपको कितने ट्रक्स की जरूरत पड़ेगी? इट इज वेरी इजी. See, 2000, one truck, another 2000, again one truck, another 2000, तो ये 6000 हो गया, right? And another one truck, तो ये 8000 हो गया. Understand? Means four trucks are needed, but you have to calculate the sum. यहाँ पे हमको क्या दिया है? Bricks are given, हमको number of trucks find करना है, right? तो दोनों दिया है, तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? Bricks. ब्रिक्स इज इक्वल टू ट्रक लिखेंगे, क्योंकि दोनों में ब्रिक्स दिया है, हमको ट्रक फाइंड करना है. समझ में आ रहा है? सी हियर, 2000 ब्रिक्स इज इक्वल टू वन ट्रक. यहाँ पे लिखा है कि वन ट्रक कैन कैरी, ए ट्रक मीन्स वन ट्रक कैन कैरी 2000. यहाँ पे हमने ब्रिक्स क्यों पहले लिखा? क्योंकि दोनों में ब्रिक्स दिया है, हमको नंबर ऑफ ट्रक फाइंड करना है, राइट? सो 2000 ब्रिक्स इज इक्वल टू वन ट्रक, और हमको कितना ढूंढना है? 8000 ब्रिक्स, हाउ मच, राइट? 2000 में वन ट्रक, तो 8000 में कितना? अब हम क्या करते हैं? क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, राइट? पहले यहाँ से स्टार्ट करेंगे, 8000 एंड 1 एंड 2000 एंड क्वेश्चन मार्क, राइट? ये तो हमको ढूंढना है, तो हम पहले इन दोनों को लेते हैं, 8000 मल्टीप्लाई बाई 1, तो 8000 मल्टीप्लाई बाई 1, और ये जो है वो डिनोमिनेटर में जाता है, राइट? ये जो फर्स्ट हमने लिखा वो कहाँ लिखते हैं? डिनोमिनेटर में. नाउ सी, 3 zeros आर हियर, 3 zeros आर हियर, दोनों में 3 3 zeros है, सो हियर यू कैन कट 1 0 1 0 कट. आप कभी भी ऐसे 3 0 एक साथ कट मत करो, यू हैव टू कट 1 1 पैर, ऊपर नीचे एक पैर गई, फिर ये सेकेंड पैर गई, एंड देन थर्ड पैर गई. ओके, अब यहाँ पे कौन बचा? 8 and 2 ओनली. नाउ यू हैव टू स्पीक टेबल ऑफ 2 का टेबल बोलो. 2 के टेबल में कहाँ पे 8 आता है? 2 1s are 2, 2 2s are 4, 2 3s are 6, and 2 4s are 8. So 8
4 इज द आंसर. सो 2 कट 8 कट क्या आएगा 4. 4 इज द आंसर. अब नीचे तो कुछ नंबर्स बचे ही नहीं है, ऊपर एक 4 है और एक 1 है और यहाँ पे बीच में मल्टीप्लीकेशन. मीन्स हियर यू हैव टू डू मल्टीप्लीकेशन. 4 वंस आर 4. सो आंसर इज 4 ट्रक्स. अंडरस्टैंड हाउ मेनी ट्रक्स आर नीडेड? 4 ट्रक्स, जो हमने पहले ओरली ही कर लिया था. बट कैलकुलेशन इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. बट स्टेटमेंट क्या आएगा? सो यहाँ पे लिखा है ना, देन हाउ मेनी सच ट्रक्स आर नीडेड? सो 4 ट्रक्स आर नीडेड टू कैरी 8,000 ब्रिक्स. अंडरस्टैंड दिस वे यू हैव टू राइट ऑल दिस सम्स इन योर लिथो एंड सी क्वेश्चन नंबर 4. नाउ लेट्स रीड क्वेश्चन नंबर 4. इफ अ ट्रक कैन कैरी 4,500 ब्रिक्स, ये जैसा ऊपर है वैसा ही है. देखो एक ट्रक में कितनी ब्रिक्स आ सकती है? 4,500, राइट? देन हाउ मेनी ट्रक्स, यहाँ भी हमको क्या फाइंड करना है? नंबर ऑफ ट्रक्स आर नीडेड टू कैरी 9,000 ब्रिक्स. अगर एक ट्रक में 4,500 आ सकती है तो 9,000 ब्रिक्स हमको लेनी है. देन हाउ मेनी ट्रक्स वी हैव रिक्वायर्ड? वी आर रिक्वायर्ड, राइट? हियर ऑल्सो ब्रिक्स गिवन. तो पहले हम क्या लिखेंगे? ब्रिक्स लिखेंगे. सेम जो दिया है पहले हम वही लिखते हैं और जो हमको फाइंड करना है वो बाद में लिखेंगे, राइट? बट हमको ये दोनों दिए है 4,000 वन ट्रक, 9,000 हाउ मेनी, राइट? तो सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? 4,500 ब्रिक्स इज इक्वल टू वन ट्रक. 4,500 ब्रिक्स इज इक्वल टू वन ट्रक. बट हमको तो 9,000 का फाइन करना है तो हम क्या लिखेंगे? 9,000 ब्रिक्स इज इक्वल टू हाउ मेनी ट्रक्स, क्योंकि हमको नंबर ऑफ ट्रक नहीं पता है, राइट? हियर ऑल्सो व्हाट वी हैव टू डू? क्रॉस मल्टीप्लीकेशन. हम क्या लिखते हैं? ऐसे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन. तो 9,000 और 1 दोनों अपोजिट साइड में है तो उन दोनों का मल्टीप्लीकेशन एंड 4,500 एंड क्वेश्चन मार्क. तो यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है तो 4,500 कहाँ जाएगा? डिनोमिनेटर में. अंडरस्टैंड? सी लाइक दिस, 9,000 मल्टीप्लाई बाय 1 एंड 4,500 को नीचे लेके जाना है. अंडरस्टैंड? नाउ यू हैव टू कट 0,0 फर्स्ट. सी हियर 1,0, हियर 1,0 कट. नाउ अगेन 0,0 कट. नाउ 90 डिवाइड बाय 45. अगर आपको 45 का टेबल नहीं आता है तो आप मल्टीप्लीकेशन करके भी ढूंढ सकते हो. 45 टू जा 90 होता है. 45 को आप 2 टाइम्स ऐड करो, यू विल गेट 90. अंडरस्टैंड? सो 45 टू जा 90, दैट्स व्हाई 45 कट 90 कट एंड आर आंसर इज 2. हमारा आंसर क्या आएगा? 2. सो हाउ मेनी ट्रक्स आर रिक्वायर्ड? 2 ट्रक्स आर रिक्वायर्ड. सो आवर स्टेटमेंट विल बी, हमारा स्टेटमेंट क्या होगा? So, 2 trucks are needed to carry 9,000 bricks. Understand how many trucks are needed to carry 9,000 bricks? 2 trucks are needed to carry 9,000 bricks.